नाजिम जी, आपको देखकर मुझे एक शेर याद आया है, मैं सुनाना चाहूंगा। इरशाद इरशाद। आएंगे तेरी ही गली में चाहे देर क्यों ना हो जाए। वाह वाह वाह। आएंगे तेरी ही गली में चाहे देर क्यों ना हो जाए, मारेंगे तेरी ही गांड चाहे जेल क्यों ना हो जाए। अरे तो नाजिम जी, आपको अगला क्वेश्चन 851 रुपए प्लस